स्वागत है आपका हमारे नए और इंटरेस्टिंग वीडियो में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं खांसी के बारे में। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि हमारे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं खांसी के बारे में। खांसी चाहे नई हो या फिर पुरानी हो, काली खांसी हो या सर्दी खांसी हो, ब्रोंकाइटिस हो, उस पर उपयोग होने वाली मेडिसिन। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कफ क्योर के बारे में। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, जी हाँ, आज हम बात करने वाले हैं कफ क्योर कफ सिरप के बारे में। इस मेडिसिन में जस्टिसिया मेनली जो लंग्स पे काम करती है। किसी भी प्रकार का अगर इन्फेक्शन हुआ उस पर भी बहुत ज़्यादा वर्क करती है। इसके साथ साथ इपिकाक, नक्स वोमिका, बेलेडोना जो होती है वो इन्फ्लामेशन की मेडिसिन होती है। ब्रानिया, जिंजीबर और स्ट्रामोनियम, इसमें जितनी भी मेडिसिन हैं सारी हमारे लंग्स पे वर्क करती हैं। दोस्तों ये मेडिसिन VHL कंपनी का है, वाराणसी होम्यो लैबोरेटरी। इसको 2 ढक्कन सुबह और शाम लेना है। रात में सोने के पहले एक पी लेना है, उसके बाद पानी तक नहीं पीना है। मैंने अपने प्रैक्टिस में इसको बहुत ज़्यादा यूज़ किया है, खुद पे भी यूज़ किया है। अगर मुझे खांसी भी आ रही थी तो मैंने इसका यूज़ किया है, तो इसका रिज़ल्ट बहुत ही शानदार आया। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि हमारे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद।